नमस्कार दोस्तों, आपके पास ऐसे ही वायरलेस डोरबेल है और वो डोरबेल अपने आप बजने लगते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम की है। इस वीडियो को देख के आप भी अपने डोरबेल को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। बेल को ठीक करने के लिए ऐसे ही घड़ी मशीन की जरूरत है। चलिए ठीक करते हैं।